हेलो एवरीवन, गुड आफ्टरनून, सत श्री अकाल सारिआं नूं। तुहानूं वट इज़ आई बी एस? सो आई बी एस की हुंदा है? आई बी एस एक प्रॉब्लम है क्योंकि एक मरीज नूं लंबे समय तो पेट दर्द हुंदी है, उसदे नाल नाल उसनूं कब्ज़ या दस्त लगे हुंदे। जिहड़ी दर्द हुंदी है पेट दी, दर्द ये बड़ी वेग हुंदी है, डिफ्यूज हुंदी है, पूरे पेट च हुंदी है, कदी ये पिछे जांदी है, कदी अगे रहिंदी है, ये एक एक साइड दूसरी साइड ते इहदी लोकेशन चेंज हुंदी रहिंदी है। और ये दर्द स्टूल दे पैटर्न नाल लिंक होती है, जां तां स्टूल पास करके दर्द घटती है या स्टूल पास करके दर्द बढ़ती है। इस दे नाल नाल एक पेशेंट नूं लंबे समय तो कब्ज रहिंदी है या दस्त हुंदे। इस तों इलावा ये पाया गया है कि जिहड़े प्रॉब्लम पेशेंट्स नूं प्रॉब्लम हुंदी है उहनां नूं सिर दर्द, माइग्रेन दी प्रॉब्लम या जनरल फटीक काफ़ी रहिंदी। सो इहनूं आपां कहिंदे हां इरिटेबल बाउल सिंड्रोम। हुण आपां अज इस वर्ड आई बी एस दे इसलिए जरूरी समझा डिस्कस करना क्योंकि ये प्रॉब्लम काफी कॉमन है, 10-15% पॉपुलेशन में पाई जाती है और बिकॉज ऑफ लैक ऑफ अवेयरनेस काफी लोग इस प्रॉब्लम बारे में प्रॉपर डील नहीं कर पाते, प्रॉपर एडवाइस नहीं ले पाते। ये पाया गया है कि लगभग 6 साल लग जाते हैं एक आम पेशेंट नूं इस प्रॉब्लम का डायग्नोज होते होंगे और अप्रोक्सीमेटली 50% पेशेंट्स इस चीज़ को अवेयर ही नहीं होंगे और अपनी उन्होंने क्वालिटी ऑफ लाइफ काफी पोअर होगी। ਆਪਾਂ ਦੇਖਣ 'ਚ ਇਹ ਪਾਇਆ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦਾ ਪ੍ਰੋਪਰ ਡਾਇਗਨੋਸ ਨਹੀਂ ਹੋ ਪਾਉਂਦਾ, ਕਈ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਪਿੱਤੇ ਦਾ ਜਾਂ ਅਪੈਂਡਿਕਸ ਦਾ ਓਪਰੇਸ਼ਨ ਕਰਵਾ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਪੇਟ ਦਰਦ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਆਰਾਮ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ। ਸੋ ਇਹ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ 10-15% ਵਿੱਚ ਪਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਔਰ ਇਸ ਦਾ ਪ੍ਰੋਪਰ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਪੋਸੀਬਲ ਹੈਗਾ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਆਪਾਂ ਇਹ ਪਾਇਆ ਕਿ ਇਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਫੀਮੇਲਸ 'ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਜੇ ਇੱਕ ਮੇਲ ਇਫੈਕਟਿਡ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਕੰਪੈਰੀਜ਼ਨ 'ਤੇ 2 ਫੀਮੇਲਸ ਇਫੈਕਟਿਡ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹਨ ਔਰ ਇਹ 35 ਈਅਰਸ ਤੱਕ ਇਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਪਣਾ ਸਿੰਪਟਮਸ ਦੱਸਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੰਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਯੂਜਲੀ ਇਹ ਯੰਗ 'ਚ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਫੀਮੇਲ 'ਚ ਮਿਲਦੀ। ਸੋ ਇਸ ਤੋਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਕਿੰਨੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਇਗਨੋਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਇਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਕੁਆਲਿਟੀ ਆਫ ਲਾਈਫ ਨੂੰ ਕਾਫੀ ਪੋਰਲੀ ਇੰਪੈਕਟ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਇਸ ਲਈ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਟੋਪਿਕ ਡਿਸਕਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਅਵੇਅਰ ਕਰੀਏ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਇਸ ਬਿਮਾਰੀ ਦਾ ਇਲਾਜ ਸੰਭਵ ਹੈ। ਹੁਣ IBS ਦੇ ਇਰੀਟੇਬਲ ਬਾਉਲ ਸਿੰਡਰੋਮ ਦੇ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਮੇਨ ਰਿਸਕ ਫੈਕਟਰਸ ਹੈ? ਸਭ ਤੋਂ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਰਿਸਕ ਫੈਕਟਰ ਹੈਗਾ ਇਨਫੈਕਸ਼ਨਸ। ਸੋ ਇਹ ਪਾਇਆ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਕੁਝ ਬੈਕਟੀਰੀਅਲ ਔਰ ਵਾਇਰਲ ਇਨਫੈਕਸ਼ਨਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੋਸਟ ਇਨਫੈਕਸ਼ਨ IBS ਡਿਵੈਲਪ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਸੈਕਿੰਡ ਦੂਜੇ ਨੰਬਰ ਦਾ ਰਿਸਕ ਫੈਕਟਰ ਹੈ ਕੁਝ ਫੂਡ ਹੈਬਿਟਸ। ਕਈ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕੁਝ ਵੀਟ ਜਾਂ ਲੈਕਟੋਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ, ਲੈਕਟੋਸ ਇੰਟੋਲਰੈਂਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ IBS ਡਿਵੈਲਪ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਥਰਡ ਰਿਸਕ ਫੈਕਟਰ ਹੈ ਕੁਝ ਡਰੱਗਸ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਸਟੀਰੋਇਡਸ ਹੋ ਗਏ। ਫੋਰਥ ਹੈ ਸਾਈਕੋਲੋਜੀਕਲ ਇਸ਼ੂਸ ਜਾਂ ਐਂਜਾਇਟੀ ਇਸ਼ੂਸ, ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਸਟ੍ਰੈਸ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਜਿਹਨਾਂ ਜਿਹੜੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ 'ਚ ਸਟ੍ਰੈਸ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਜੋ ਸਟ੍ਰੈਸ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੈਂਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ IBS ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਾਇਆ ਜਾਂਦਾ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੈ ਜੈਨੇਟਿਕ ਫੈਕਟਰਸ। ਇਹ ਵੀ ਦੇਖਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਪੇਰੈਂਟਸ ਤੋਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਕੁਛ ਜੀਨਸ ਹੈਗੇ, ਕੁਛ ਜੈਨੇਟਿਕਲ ਲਿੰਕਸ ਹੈਗੇ ਪਾਏ ਗਏ ਹੈ। ਸਾਡੀ ਸਟੱਡੀ 'ਚ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਪੇਰੈਂਟਸ ਤੋਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਇਹ 5 ਮੁੱਖ ਰਿਸਕ ਫੈਕਟਰ ਹੈ IBS ਨੂੰ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹ ਇਸ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਰਿਸਕ ਫੈਕਟਰ ਪਾਏ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆਂਦਣੀਆਂ ਹੈ ਬੜੀਆਂ ਸੈਂਸਿਟਿਵ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹਨ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੂਵਮੈਂਟ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਕਾਰਨ ਮੋਟੀਆਂ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀਆਂ ਹੈ, ਜਾਂ ਮੂਵਮੈਂਟ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਘੱਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਕਾਰਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਬਜ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਨਾਲ ਮਰੋੜੇ ਵਾਂਗ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਰਦ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਪੇਟ ਦਰਦ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਇਹ ਰਿਸਕ ਫੈਕਟਰਸ ਪਲੱਸ ਕੁਛ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੀ ਗੱਟ ਸਟਿਮੂਲੇਸ਼ਨ ਉਹ ਓਵਰ ਸੈਂਸਿਟਿਵ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਪਲੱਸ ਕੁਝ ਹਾਰਮੋਨਸ ਦਾ ਐਕਸੈਸ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋਣਾ ਜਾਂ ਇਨਬੈਲੈਂਸ ਹੋਣਾ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਸੇਰੋਟੋਨਿਨ ਦਾ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਆਪਣੇ ਗੱਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਬੈਕਟੀਰੀਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਨਬੈਲੈਂਸ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਸੋ ਇਹ ਵੀ ਪਾਇਆ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਪੇਟ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਨੋਰਮਲ ਬੈਕਟੀਰੀਆ ਉਹ ਘੱਟ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਚੰਗੇ ਹੁੰਦੇ ਸਾਡੇ ਲਈ, ਅਤੇ ਕੁਛ ਦੂਜੇ ਬੈਕਟੀਰੀਆ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਹਾਰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਵੱਧ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇਨਬੈਲੈਂਸ ਵੀ ਇਰੀਟੇਬਲ ਬਾਉਲ ਸਿੰਡਰੋਮ ਨੂੰ ਇੱਕ ਤੇ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨੂੰ ਵਧਾਉਂਦਾ। ਸੋ ਇਹ ਤਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਮੇਨ ਮੇਨ ਰਿਸਕ ਫੈਕਟਰਸ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਡਾਇਗਨੋਸ ਕਿਵੇਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ? ਇਸਦਾ ਡਾਇਗਨੋਸ ਬਿਲਕੁਲ ਸਿੰਪਲ ਹੈ, ਇਸ ਲਈ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ROM-4 ਕ੍ਰਾਈਟੇਰੀਆ ਯੂਜ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਉਸ ਕ੍ਰਾਈਟੇਰੀਆ ਦੇ ਤਹਿਤ ਜੇ ਕਿਸੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨੂੰ ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਪੇਟ ਦਰਦ ਹੋਵੇ, ਐਟਲੀਸਟ ਉਹ 6 ਮਹੀਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਪਿਛਲੇ 3 ਮਹੀਨਿਆਂ ਤੋਂ ਲਗਾਤਾਰ ਹਫ਼ਤੇ 'ਚ ਘੱਟੋ ਘੱਟ 1 ਵਾਰ ਹੋਵੇ, ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਉਹ ਦਰਦ ਸਟੂਲ ਪੈਟਰਨ ਨਾਲ ਲਿੰਕ ਹੋਵੇ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਜਾਂ ਤਾਂ ਸਟੂਲ ਪਾਸ ਕਰਕੇ ਉਹ ਦਰਦ ਘੱਟ ਜਾਂਦੀ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਸਟੂਲ ਪਾਸ ਕਰਕੇ ਉਹ ਦਰਦ ਵੱਧ ਜਾਂਦੀ ਹੋਵੇ, ਅਤੇ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਦਰਦ ਹੋਵੇ ਉਹਨੂੰ ਜਾਂ ਕਬਜ਼ ਹੋ ਜਾਏ ਜਾਂ ਦਸਤ ਲੱਗ ਜਾਏ। ਸੋ ਜੇ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੋਣ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਐਂਟੀ TTG ਵੀਟ ਅਲਰਜੀਆ ਟੈਸਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਬਸ ਇਹ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਫੁੱਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਉਹਦਾ ਡਾਇਗਨੋਸ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹ IBS ਹੈ।
हाँ कभी कदार सू जो लगे कि पोस्टिज स्टूल ब्लड आ रहा है, वजन घट रहा है, खून नहीं बन रहा, पेट चा हाथ ला के देता कोई गठ बन जाती है, वजन घटता पाया है, खून की उल्टियां आ रही हैं, तो सू कुछ एडवांस टेस्ट करने की लड़ पैंती है। अदरवाइज सिंपल एक क्राइटेरिया एक टीटीजी टेस्ट तो असं डायग्नोस कर सकते हैं कि ये इरिटेबल बाउल सिंड्रोम। हूँ अब इस वर्ल्ड आईबीएस डे मैं दसना चाहना ये प्रॉब्लम का असी 50-70% टाइम्स प्रॉपर डाइट लाइफ स्टाइल मोडिफिकेशन ही इलाज कर पाते हैं। कुछ केसिस सू ड्रग्स की लड़ पैंती है। असं ये देखा है कि डाइट की मोडिफिकेशन का काफ़ी इंपोर्टेंट रोल है इसकी मैनेजमेंट में, क्योंकि पेशेंट के एक तो फाइबर असं लो लै रहे हैं। सो जे आप हाई फाइबर डाइट लीए एटलीस्ट 15-20 ग्राम अपन अपनी डाइट के फाइबर बताइए। सो यह देखा गया है कि प्रॉब्लम जी ब्लॉटिंग है, पेट फुल जाता है या कवच है या जिन्होंने दस्त लगे होंगे है वो काफ़ी इंप्रूवमेंट उन्होंने होंगी है। सो डाइट के फाइबर ज़्यादा लेना, लैक्टोज तो असं कहने कि घट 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 वरतो। इस तो अलावा जे कई इस तो बाद इंप्रूवमेंट नहीं होंगी तो असं रिकमेंड करते हैं बीट नू छड़ना या कुछ केसिस के सू अपन लो फोर्ड मैप डाइट रिकमेंड करते हैं। पर यह काफ़ी वो केसिस होंगे कि जो जिन्होंने होर किसी चीज़ को इंप्रूवमेंट नहीं हो रही होंगी, इवन दवाइया का कोई फर्क नहीं पै रहा होंगे, तो सिमटम्स काफ़ी इन्होंने सवेयर होंगे और काफ़ी देर तो इस तकलीफ में सह रहे होंगे। लो फोर्ड मैप डाइट के कुछ चीज़ा होंगे जी कि असी उन्होंने अवॉइड करने को कहने हाँ, जिसे जिमें कि ओनियन हो गया, गार्लिक हो गया, कैबेज, ब्रोकली, कॉलीफ्लावर हो गया। इस तो अलावा कुछ फ्रूट्स होंगे जिमें पीचीज, प्लम्स, असी मैंगो अवॉइड करने को कहने, एप्पल, चैरी से अवॉइड करने को कहने, और इस तो अलावा वीट तो राई में अवॉइड करने को कहने। ये डिफिकल्ट होंगी फॉलो करनी, इसलिए आप काफ़ी घट पेशेंट्स जिन्होंने बहुत दवाइया तो बाद या काफ़ी ज़्यादा सवेयर सिम्पटम्स उन्होंने ही रिकमेंड करते हैं। लेकिन असी ये देखा है कि इस डाइट नाल काफ़ी इंप्रूवमेंट होंगी है इन्होंने केसिस। सो ये डाइट, इस तो अलावा फिजिकल एक्सरसाइज, तो जनरल फिजिकल एक्सरसाइज, ब्रिस्क वॉकिंग, योगा, मेडिटेशन, असी ये देखा है कि इस नाल भी पेशेंट्स के काफ़ी सिम्पटम्स के जनरल वैलबींग इंप्रूव होगी। सो असी रिकमेंड करते हैं ब्रिस्क वॉकिंग, जिन्होंने कहने 1 घंटे 7 किलोमीटर की स्पीड में चलना या योगा करनी या मेडिटेशन करनी, इस तरह साइकोलॉजिकल स्ट्रैस तो ओवरऑल जनरल वैलबींग इंप्रूव होगी। सो जो पेशेंट्स डाइट या लाइफ स्टाइल मोडिफिकेशन के बाद इंप्रूव नहीं होंगे, फिर असं इन्होंने कुछ केसिस से कुछ ड्रग्स एडवाइस करते हैं। जो ड्रग्स की पेट दर्द होंगे, एंटीस्पास्मोटिक्स होंगे हैं या कुछ फाइबर देंगे हाँ कॉन्स्टिपेशन लिए या एंटीमोडली ड्रग्स देंगे डायरिया लिए, और कुछ केसिस से असं सू प्रोबायोटिक्स ऐड करते हैं, क्योंकि जिमें कि तुम दसिया होने की बैक्टीरियल इंबैलेंस कारण भी ये प्रॉब्लम बढ़ जाती है। सो इन चीज़ों कारण असं ये देखते हैं कि ये पेशेंट्स काफ़ी अच्छी क्वालिटी ऑफ लाइफ ले सकते हैं। सो अज इस वर्ल्ड आईबीएस डे मेरा इतने दस का 10-5 छोटा बोलने का यही मकसद सगा कि असं तुम अवेयर करिए कि ये प्रॉब्लम की है, ये काफ़ी कॉमन है, ये काफ़ी बुरी तरह इंपैक्ट करती है, पर यदा इलाज संभव है और इलाज के भी 50-70% काम तुम आप कर सकते हो डाइटरी से लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन। थैंक यू वेरी मच।